मेरे फ़ोन को आपने क्यों ख़राब किया है? अभी मैं सबको दिखाऊंगी ना। ये फ्रेंड्स देखो, ये सारा इस साइड से अभी मेरे को छुन छुन काटेगी, वरना मैं आपको दिखाती ना। इन्होंने एक दिन में गेस्ट आए, नीचे चली गई उनके पास, और इन्होंने नो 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 छुन छुन नो प्लीज़ नो नो। मिठू ने देखो कब्जा कर लिया फ़ोन पे मेरे। मिठू नो, छोड़ो प्लीज़, छोड़ दो मिठू यार, नो प्लीज़। ये देखो इधर साइड से ना, ये सारा ये यहाँ से सारा उतर गया है। अब ये देखो, आप लोगों को जिस फ़ोन से मैं वीडियो बना रही हूँ उसका कवर दिखाऊँ ना, आप लोग मिठू को ना 3-4 अच्छी अच्छी बातें बोलना फिर, ठीक है? किधर गए हो मिठू? मिठू मैं जा रही हूँ। मिठू आई एम गोइंग, आई एम गोइंग, आई एम गोइंग। ना जाऊँ? अच्छा ठीक है। किसका फ़ोन है?